गंगा किनारे एक परम महामहिम स्थान है। पूज्य स्वामी श्री आत्मा प्रकाश जी महाराज बहुत ही महान तपस्वी, भजनानंदी, अखंड ब्रह्मचारी, ढूढ़ी घाट हम लोगों ने दर्शन किए। अस्थिमात्र हुए रहे शरीर और तेजो में, ऐसा लगता भुवन भास्कर रामबाग से निकल रहे। इतना देखो तो तेजो में, नीचे का देखो तो अस्थिमात्र हुए रहे। लंगोटी जरा सा चला है। हनुमान जी महाराज विराजमान हैं। जब वो रामायण की चौपाई बोलते थे तो ऐसा लगता था ब्रह्मलोक से आवाज निकल रही, परम पवित्र। तो रात्रि में कुछ चोर आए, क्योंकि सोने का छत्र ये सब हनुमान जी महाराज का, बहुत सी ऐसी आभूषण सामग्रियां थी। स्वामी जी को पीटा डंडों से, तो अस्थिमात्र हुए रहे। बड़े बड़े कानपुर के अधिकारी जन प्राण समर्पित करने वाले थे। बहुत उनका प्रभाव था। जैसे वो उनका व्यवहार गांव की भाषा थी। ओरे कलेक्टर, ऐसी बात, ओरे कलेक्टर, रोड बन जाएगा, करे ये वाला बन जाएगा, हाँ सरकार, हाँ सरकार, बन, ये बनवा दे।